जय महाकाल, जय महाकाल। प्रिय शिवजनों, आपका संजीवनी योग चैनल में स्वागत है। आज मैं आपको लहसुन के बारे में बहुत ही बढ़िया जानकारी दे रहा हूँ। आप इस वीडियो को अंत तक देखें तो आपको इसकी पूर्ण जानकारी मिलेगी। लहसुन एक मसाले में भी मसाले के रूप में प्रयोग करते हैं और ये आयुर्वेदिक औषधि भी है और यह सबके रसोई घर में पाया जाता है। इसके बिना तो भोजन ही अधूरा होता है। तो इससे मैं आपको आगे बताऊं तो उससे पहले आप संजीवनी योग चैनल को सब्सक्राइब करें, पास वाली घंटी को दबाएं, जिससे कि अपलोड होने वाली पहली वीडियो आप तक आसानी से पहुंचे। शेयर भी करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और लाइक भी करें, कमेंट भी करें। तो चलिए अब आगे। लहसुन का प्रयोग बहुत सरल है। आप जब सुबह उठते हैं तो मात्र दो कली से ज्यादा नहीं, 2 कली आप मुंह में चबाइए और 1 गिलास पानी के साथ उसे निगल जाइए। इसके बाद में आपको क्या क्या फायदे होते हैं तो चलिए मैं आपको बताता हूँ। और हाँ, जब आप प्रातःकाल लहसुन खा लें चबा कर, तो उससे 1 घंटे तक ना तो आपको पानी पीना है ना भोजन करना है। 1 घंटे तक आपको कुछ भी खाना पीना नहीं है। अब देखिए इसके चमत्कार, क्या क्या आपको शरीर में फायदे पहुंचते हैं। तो चलिए आगे। सर्दी, जुकाम, निमोनिया, कैंसर, अस्थमा से आपको बहुत बड़ा बचाव होता है। अगर ये है आपके तो ये धीरे धीरे समय बीतते बीतते ये नष्ट हो जाते हैं, आपको पूर्ण आराम मिल जाता है। ये पेट की बीमारियों में बहुत अच्छा काम करता है। अगर आपके पेट में अम्ल पित्त बनता है तो ये अम्ल पित्त को नष्ट कर देता है, पाचन क्रिया को बढ़ाता है, पाचन क्रिया को शक्तिशाली बना देता है, जिससे आपकी भूख बढ़ जाती है, आपके तनाव और चिंता खत्म हो जाती है, आपकी कब्ज नष्ट हो जाती है, गैस की बीमारी नष्ट हो जाती है। अगर आपके डायरिया होता है तो वो भी नष्ट हो जाता है। आपके दांतों में दर्द होता है, दांत हिलने लग जाते हैं, दांतों में रक्त और मवाद आती है, तो आपको 2 लहसुन की कलियां लेकर के आपको चबाना है। और चबाना किन दांतों में है? जिन दांतों में रक्त आता है, खून बहता है, दांत हिलते हैं, दांतों में दर्द होता है और ठंडा और गर्म भी लगता है, उन दांतों से आपको उस लहसुन की कलियों को चबा करके निगल जाना है। आपको थोड़ी देर में आपको आराम मिल जाएगा। और लहसुन जब आप इसको कच्चा चबा करके निगल जाते हैं पानी के साथ में, तो ये आपकी धमनियों की रक्त वाहिनियां जो हैं उनको खोल देता है, उनकी सफाई कर देता है। और जब इनमें सफाई हो जाती है, ये खुल जाती है, तो इन धमनियों से रक्त प्रवाह अच्छी तरह से होने लग जाता है, जिससे हार्ट स्ट्रांग होता है, मजबूत हो जाता है। आपको जीवन में ना तो हार्ट अटैक आएगा, ना कभी ब्लड प्रेशर बढ़ेगा, क्योंकि अब जब आपका हार्ट स्ट्रांग है, उसमें कोई बीमारी नहीं है, तो ब्लड प्रेशर भी नहीं बढ़ेगा और ना अटैक आएंगे। इसके लिए आपको, अगर इसमें आप ये कर लें कि 2 कली को चबा करके उतनी मात्रा में शहद के साथ आप अगर निगल लें तो सोने में सुहागे का काम करता है। इसमें हार्ट संबंधी कोई प्रॉब्लम, समस्या आपके जीवन में कभी नहीं आती। और सबसे बड़ा फायदा, कईयों के संतान नहीं होती, वो डॉक्टरों के चक्कर लगाते हैं, डॉक्टर कहते हैं कि अयोग्य है। आप लहसुन की कलियां चबा के खाइए, 7 से 15 दिन के अंदर आप संतान
उत्पन्न करने के लायक हो जाएंगे और नामर्दी हमेशा के लिए नष्ट हो जाएगी और आप इससे आपकी स्टेमिना भी बढ़ जाएगा। आप इसे जरूर आजमाएं, बहुत फायदा होगा। आपके चेहरे की कांति बढ़ जाएगी, चेहरे के यहाँ आपकी लालिमा आने लग जाएगी।